हेलो दोस्तों, हिमाचल ज्ञान भंडार में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की 20 जनवरी की जितनी भी HPSSC द्वारा न्यू नोटिफिकेशन जारी की गई है, उन सभी नोटिफिकेशन को हम एक एक करके देखेंगे। आज टोटल 14 नोटिफिकेशन HPSSC द्वारा जारी की गई है, जिसमें से एक नोटिफिकेशन जूनियर ऑफिस असिस्टेंट पोस्ट कोड 817 को लेकर थी। रिवाइज्ड शेड्यूल था वो, उसको हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया था। अब जो बाकी की 13 नोटिफिकेशन है उसको हम एक एक करके देखेंगे। तो सबसे पहले ये नोटिफिकेशन है रिजल्ट को लेके, रिटन ऑब्जेक्टिव जो टेस्ट होता है उसके रिजल्ट को लेके। तो ये रिजल्ट है इलेक्ट्रीशियन पोस्ट कोड 876 का। इसमें टोटल एक पोस्ट है, जनरल की एक पोस्ट है। तो यहाँ पर टोटल 4 कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं, उनके रोल नंबर यहाँ बताए गए हैं। इनकी 15 मार्क्स की इवैल्यूएशन होगी 4 फरवरी को। यहाँ उनके रोल नंबर लिखे हैं जिनकी 4 फरवरी को इवैल्यूएशन होगी। नेक्स्ट नोटिफिकेशन भी रिजल्ट को लेके है, उसको भी देखते हैं। नेक्स्ट नोटिफिकेशन है कुक पोस्ट कोड 832, यानी कि कुक की ये पोस्ट है। इसमें टोटल एक पोस्ट है, जर्नल की ये एक पोस्ट है। तो यहाँ पर टोटल जो रिटन एग्ज़ाम में जो रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट था उसमें 5 कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं। उसमें उन्होंने 5 कैंडिडेट ने क्वालिफाई किया है, शॉर्टलिस्ट हुए हैं 5 कैंडिडेट, उनके रोल नंबर यहाँ लिखे हैं। इनकी 15 मार्क्स की इवैल्यूएशन होगी 3 फरवरी को। तो 3 फरवरी को इनकी इवैल्यूएशन होगी। यहाँ उन कैंडिडेट के रोल नंबर है जो कि 15 मार्क्स की इवैल्यूएशन होगी 3 फरवरी को। नेक्स्ट नोटिफिकेशन देखते हैं। नेक्स्ट जो रिज़ल्ट है रिटन ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट का, ये रिज़ल्ट है माउंटेनियरिंग सुपरवाइज़र पोस्ट कोड 861। इसकी भी टोटल एक पोस्ट है, जनरल की ये पोस्ट थी। तो यहाँ पर 4 कैंडिडेट नॉट 5, 4 कैंडिडेट यहाँ पर इवैल्यूएशन प्रोसेस के लिए शॉर्टलिस्ट हुए हैं, उनके रोल नंबर यहाँ लिखे हैं। 2 फरवरी को 15 मार्क्स की इवैल्यूएशन होगी माउंटेनियरिंग सुपरवाइज़र पोस्ट कोड 861 की। नेक्स्ट अब इवैल्यूएशन शेड्यूल को देखेंगे एक एक करके। तो फर्स्ट इवैल्यूएशन शेड्यूल है 15 मार्क्स का इवैल्यूएशन शेड्यूल। ये है अकाउंटेंट पोस्ट कोड 898 का। तो यहाँ पर कैंडिडेट के नेम, फादर नेम, रोल नंबर और इवैल्यूएशन डेट, जिस दिन उनकी इवैल्यूएशन होगी वो लिखी गई है। तो इनकी इवैल्यूएशन होगी 28 जनवरी को। नेक्स्ट जो इवैल्यूएशन शेड्यूल है ये है जूनियर इंजीनियर सिविल पोस्ट कोड 900। तो यहाँ पर इनकी जो 15 मार्क्स की इवैल्यूएशन होगी ये होगी 28 जनवरी को। ये भी 28 जनवरी को होगी। यहाँ पर कैंडिडेट के नेम, रोल नंबर लिखे हैं और साथ ही साथ फादर नेम और एप्लीकेशन आईडी भी लिखी है। टोटल 21 कैंडिडेट की इवैल्यूएशन होगी 28 जनवरी को। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये जो इवैल्यूएशन शेड्यूल है ये है आर्टिस्ट पोस्ट कोड 860। पोस्ट कोड 860 का ये इवैल्यूएशन शेड्यूल है। तो इसकी इवैल्यूएशन भी 28 जनवरी को होगी। यहाँ पर कैंडिडेट के नेम, फादर नेम, रोल नंबर और एप्लीकेशन आईडी लिखी है। टोटल की बात की जाए तो टोटल 20 कैंडिडेट की इवैल्यूएशन होगी 28 जनवरी को। नेक्स्ट इवैल्यूएशन शेड्यूल देखते हैं। तो यहाँ पर जो कैंडिडेट की इवैल्यूएशन होगी उनके रोल नंबर लिखे गए हैं। और ये किसकी है? ये है साइंटिफिक असिस्टेंट वॉइस एनालिसिस पोस्ट कोड 856 की है ये इवैल्यूएशन शेड्यूल। 15 मार्क्स का इवैल्यूएशन शेड्यूल होगा। यहाँ पर टोटल 4 कैंडिडेट का इवैल्यूएशन शेड्यूल है, 27 जनवरी को ये होगा। नेक्स्ट की बात की जाए तो नेक्स्ट है स्टेनोग्राफर पोस्ट कोड 773, जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की ये नोटिफिकेशन है, इवैल्यूएशन शेड्यूल है। रिवाइज्ड रोल नंबर वाइज ये इवैल्यूएशन शेड्यूल है। 29 जनवरी को होगा ये। यहाँ पर कैंडिडेट के नेम, रोल नंबर और एप्लीकेशन आईडी लिखी है। टोटल की बात की जाए तो 16 टोटल कैंडिडेट है जिनकी की इवैल्यूएशन होगी।
29 जनवरी को जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है सेल्समैन पोस्ट कोड 834। तो इसकी भी 15 मार्क्स की वैल्यूएशन है और ये भी 29 जनवरी को है। इसमें टोटल 4 कैंडिडेट की वैल्यूएशन होगी। नेक्स्ट ये प्रेस नोट है और ये जो टाइपिंग टेस्ट है ये होगा 27 जनवरी को और ये टाइपिंग टेस्ट है क्लर्क पोस्ट कोड 887 का। तो यहाँ इन्होंने स्पेशली मेंशन किया है कि जिन कैंडिडेट की टाइपिंग यानी कि जो अभ्यर्थी इस पद के लिए क्लर्क के लिए 11 जनवरी 2022 को उपस्थित हो चुके हैं उन्हें पुनः वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। टंकन परीक्षा यानी कि टाइपिंग जो टेस्ट है उसको देने की उपस्थित होने की ज़रूरत नहीं है। और इसकी जो ये टाइपिंग टेस्ट है ये 27 जनवरी को होगा। क्लर्क का ये नोटिफिकेशन है पोस्ट कोड 887 की। नेक्स्ट नोटिफिकेशन देखते हैं। तो यहाँ पर नेम ऑफ पोस्ट बताई गई है, पोस्ट कोड, और पहले जो डेट फिक्स रखी गई थी कि किस दिन 15 मार्क्स की वैल्यूएशन होगी वो रखी गई थी, लेकिन अब न्यू डेट यहाँ मेंशन की गई है कि कब अब न्यू जो वैल्यूएशन शेड्यूल है वो बनाया गया है। तो उसके लेकर यहाँ पर प्रेस नोट है। तो ये पोस्ट कोड 787 की है, पहले 29 जनवरी को थी, अब भी 29 जनवरी को होगी। ये पोस्ट कोड 880 की है, पहले 17 जनवरी को थी, अब 5 फरवरी को आगे पोस्टपोन कर दिया गया है, यानी कि 5 फरवरी को अब होगी। नेक्स्ट ये पोस्ट कोड 921 की है, अब ये 5 फरवरी को होगी, पहले ये 17 जनवरी को थी। नेक्स्ट जो साइंटिफिक असिस्टेंट DNA पोस्ट कोड 853 है, इसकी पहले 21 जनवरी को थी, अब 27 जनवरी को कर दी है। नेक्स्ट नोटिफिकेशन देखते हैं। तो ये नोटिफिकेशन है लेबोरेटरी असिस्टेंट पोस्ट कोड 855 से लेके, तो यहाँ पर 15 मार्क्स की वैल्यूएशन होगी 27 जनवरी को। तो उसको लेके यहाँ पर कैंडिडेट के नेम, फादर नेम लिखे हैं। आज की लास्ट नोटिफिकेशन है, ये नोटिफिकेशन है साइंटिफिक असिस्टेंट केमिस्ट्री एंड टॉक्सोलॉजी पोस्ट कोड 902। तो यहाँ पर इवैल्यूएशन शेड्यूल है ये, इसका जो इवैल्यूएशन शेड्यूल है यानी कि इसकी जो इवैल्यूएशन होगी वो होगी 27 जनवरी को। तो यहाँ पर कैंडिडेट के नेम, रोल नंबर और फादर नेम और एप्लीकेशन आईडी लिखी गई है। तो दोस्तों ये थी आज की जितनी भी न्यू नोटिफिकेशन थी, उन सभी नोटिफिकेशन को हमने देख लिया है। इसी तरह की नोटिफिकेशन के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर